हाय एवरीबॉडी। आज जो है इवेंट का दूसरा दिन है। पहले दिन में मैं ब्लॉग क्लोज़ नहीं कर पाई बिकॉज़ टाइम नहीं मिला, तो मैंने सोचा कि डायरेक्टली ना ओपन कर देते हैं सेकंड डे से, ये ना थोड़ा कनेक्टिंग लगेगा। तो आज दूसरा दिन है और मैं अभी सुबह के 10 बजे और मैं यहाँ पे पहुँच गई हूँ ऑलरेडी एंड आई शो यू। ये देखिए, दिस इज़ हाउ द एंट्रेंस लुक्स लाइक एंड दिस इज़ माई बैच एंड अब मैं अंदर जाके फिर आपको अंदर का तो मैंने आपको कल दिखा दिया था, बट अगर कुछ नहीं दिखाया है तो दैट विल डू टुडे। ओके, सी यू। कल मैंने आपको एंट्रेंस नहीं दिखाया था और एंट्रेंस जो है ना इसका बहुत ही सुंदर है, तो मैं आज आपको दिखाती हूँ। ये यहाँ की एंट्रेंस है। और आज यहाँ पे जगदीप जी आ रहे हैं जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं एंड शाम को वो आएंगे। दिस इज़ फेस्टिवल ऑफ लाइब्रेरीज 2023 एंड ये यहाँ पर इसका हैशटैग है। दिस इज द हैशटैग। लवली। And this is the entrance, so now I'm going to go inside and then shoot. This is the registration area. यहाँ से अंदर को जाने का रास्ता है। Okay, so this is how this looks like when you enter. यहाँ से मुझे लगता है मैंने कल दिखाया था, किताबें पड़ी हुई हैं नकली वाली। सुनो, ये जो स्टैंड लगा रखे हैं ये मेन हॉल है। यहाँ पर कल इनॉग्रेशन हुआ था एंड यहाँ से मैंने आपको दिखाया है सब। ये सेल्फी स्टैंड है आज़ादी का अमृत महोत्सव एंड दिस वी सॉ येस्टरडे। तो यहाँ से मैंने आपको सब दिखाया हुआ है। सो लेट्स मीट इन अ व्हाइल। अभी मैंने एक ग्राम पंचायत जो पुस्तकालय है वो देखा है एंड इट इज़ अमेजिंग। उसका जो मोटिव है वो उस पुस्तकालय को बनाने का वो ये था कि कहीं ना कहीं जो हमारी कंट्री में जो लाइब्रेरीज़ की कमी है उसको हम कैसे पूरा कर सकते हैं और कैसे हम इंडियन लाइब्रेरी कल्चर को और रीडिंग कल्चर को और बेहतर बना सकते हैं। तो वो मैं अपने वीडियो में ज़रूर ऐड करूँगी। और अभी इस टाइम पे मैं इस सेक्शन में हूँ वेयर आई एम रीडिंग दिस बुक ऑन टाइपराइटर, कि जो टाइपराइटर है वो कैसे आया था, उसकी एग्जिस्टेंस कैसे हुई थी इंडिया में, भारत में सबसे पहले किसने बनाया था, इतना मैंने पढ़ लिया है। तो सबसे पहले गोदरेज जो कंपनी है उन्होंने टाइपराइटर बनाया था। सो आई एम स्टिल रीडिंग दिस बुक एंड मैंने सोचा कि मैं आपसे शेयर करती हूँ कि यहाँ पे इतनी प्यारी चीज़ें हैं ना सीखने को। बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। आई मीन अगर आप यहाँ पे टाइम निकाल के आते हैं और पेशेंटली यहाँ पे आके बैठते हैं ना और चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, तो आप यहाँ पे पूरा दिन एक प्रोडक्टिव, जो जिसको बोलते हैं ना प्रोडक्टिव डे, आप वो स्पेंड कर सकते हैं। सो आई एम टोटली लविंग इट। कल मुझे इतना मौका नहीं मिला क्योंकि कल सेशंस थे, इनॉग्रेशन था, बहुत कुछ था, पर आज मैं सुबह जल्दी आ गई हूँ। अभी इवेंट स्टार्ट होने में टाइम है, तो मैं अपना जो टाइम है वो बहुत ही प्रोडक्टिवली यूज़ कर रही हूँ अपने टाइम को। तो मैं ये बुक पढ़ रही हूँ बैठ के।
ओके हाय गाइस, हाय दिस इज लाची। कल मेरा जो पैनल था उसमें ये पैनलिस्ट थी एंड शी इज़ वेरी टैलेंटेड एंड इतनी यंग एज में इसने बुक्स लिखी हैं एंड शी हैज़ वन सो मेनी अवार्ड्स, सो इट्स अमेजिंग। और आज बाई चांस हम लंच साथ में कर रहे हैं, हम अभी लंच करने आए हैं। कल तो हुआ ही नहीं। कल तो हुआ ही नहीं था, कल हम लंच नहीं कर पाए थे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वेलकम ऑल ऑफ यू हियर एंड इट इज़ सच अ प्लेजर टू हैव यू हियर विद मी। हमें निरंतर अगर बेहतर लिखना है तो पढ़ना भी होगा, और जैसे कल भी कहा था, आज भी कई पैनलिस्ट ने कहा कि अवलोकन करें, बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करें चीज़ों को, लोगों की जगह अपने आप को रखकर देखें, पशु पक्षी प्रकृति सब चीज़ों का अवलोकन करें, तो निश्चित ही एक बेहतर लेखक बना जा सकता है।